मम्मी मम्मी मैं ट्रक लेकर आ गया, अब फटाफट सभी बॉक्स को इसके अंदर रख दो। हाँ बेटा अभी रख देती हूँ। मम्मी मैं भी आपकी मदद करता हूँ। थैंक यू बेटा। अरे बेटा लाओ ये बॉक्स इधर रख दो। अरे मम्मी ट्रक में सभी बॉक्स रख दिए ना, अब मैं ट्रक को स्टार्ट करता हूँ। ठीक है बेटा स्टार्ट करो, मैं यहाँ बैठ जाती हूँ। ओके मम्मी, मम्मी थोड़ा कस के पकड़ना, मैं ट्रक को पीछे ले रहा हूँ। हाँ बेटा मैंने कस के ही पकड़ रखा है। बेटा ट्रक थोड़ा धीरे धीरे चलाना। हाँ मम्मी मैं ट्रक को धीरे धीरे ही चलाऊंगा, आप टेंशन मत लो। हाँ हाँ ठीक है बेटा। चलो मम्मी ट्रक तो मुड़ गया, अब हम मार्केट चलते हैं। चलो।